फ्रेंड देखिए, आज हम लोग देखेंगे ज्वालामुखी पर्वत के उदाहरण। फ्रेंड यहाँ से कई बार एग्जाम में पूछा गया है। यहाँ पे 4 ऑप्शन दिया जाता है एग्जाम में, पूछा जाता है कि कौन इसमें ज्वालामुखी पर्वत का उदाहरण नहीं है। तो आपको अगर पता हो कि कौन कौन से ज्वालामुखी पर्वत का उदाहरण है, तो आप वहाँ से आसानी से ऑप्शन को पिक कर सकते हैं। तो देखिए, हम लोग ट्रिक्स इसको याद रखेंगे कि 20 फ्यूज कोचिन में जला। तो यहाँ पे देखिए 20 से हो जाएगा विसुवियस, और फ्यूज से फ्यूजियामा, और को से कोटोपैक्सी, और चिन से चिनबोराइजो, और में से म्यान।